हरे कृष्ण हरे कृष्ण। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय 4 श्लोक 36। प्रभु कहते हैं, हे अर्जुन, यदि तू सब पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है तो भी ज्ञान रूपी नौका के द्वारा पाप समुद्र को पार कर जाएगा। प्रभु कहना चाहते हैं कि तत्व ज्ञान होने के बाद, यानी कि सब कुछ परमात्मा है, केवल परमात्मा की ही सत्ता है, इस प्रकार ज्ञान होने के बाद मनुष्य प्राणी सब पापों से मुक्त हो जाता है। धन्यवाद।